हे गाइस, आज मैंने बनाई है चिकन बिरयानी और सबको बहुत पसंद आई और लिटरली बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी है। और इसका क्रेडिट जाता है, मतलब हाफ क्रेडिट जाता है गौहर खान को, क्योंकि उनका ब्लॉग था बिरयानी का, तो मैंने वही देख के स्टेप फॉलो करके बिरयानी बनाई है। और किसी को भी अगर बिरयानी बनानी होगी तो डेफ़िनेटली जाके उनका व्लॉग देखिए, बहुत हेल्पफुल है क्योंकि उन्होंने स्टेप बाय स्टेप बताया है। इनफैक्ट कुछ चीज़ें जो कोई और भी नहीं बताएगा उन्होंने वो भी बताई है, जैसे पोटैटो वाला एक था इंस्ट्रक्शन, कैसे उसमें नमक लगा जाए, वो मुझे बहुत अच्छा लगा। तो अब डेफ़िनेटली जाके, और वो बहुत हेल्पफुल है। मुझे सबसे अच्छी बात ये लगी कि मैंने उनसे पर्सनली डीएम में क्वेश्चन किया, कुछ मुझे समझ नहीं आ रहा था तो उन्होंने तुरंत रिप्लाई किया, तो मुझे बहुत अच्छा लगा। वो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है और मेरी ऑलवेज़ फेवरेट है, हमेशा से। मतलब कोई एक्ट्रेस से भी ज़्यादा मुझे गौहर खान पसंद है। थैंक यू गौहर, थैंक यू वेरी मच। सो गाइज़, ये है मेरी बिरयानी। और इस बिरयानी को मैंने पिक डाला था इंस्टाग्राम पे और गौहर खान ने उस पर कमेंट किया था। आई एम वेरी हैप्पी गाइज़। और ये वीडियो आप पूरा देखिएगा। ये मैंने मेन जो हाइलाइट्स है बिरयानी के, वही मैंने वीडियो शूट किया है। अगर आपको फुल रेसिपी अगर देखना है तो आपको गौहर खान के वीडियो पे ही देखना होगा, या अदरवाइज़ आप मुझे कमेंट कर सकते हो। नेक्स्ट टाइम मैं ज़रूर शेयर करूँगी गाइज़। बिरयानी इज़ रेडी
एंड अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, कमेंट करिए एंड शेयर करिए। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। मेरा मेन जो चैनल है वो है मेकअप से रिलेटेड गाइस। सो बाय।